पोल्ट्री फार्मिंग एक क्विक रिटर्न और स्टेडी डिमांड वाला बिजनेस है। इसके की स्टेप्स हैं: अपना चिकन बिजनेस आइडिया चूज करें, डिटेल्ड बिजनेस प्लान बनाएं, पोल्ट्री फार्म के लिए लोन लें और जरूरी लाइसेंस ऑब्टेन करें। साइट सिलेक्शन, फार्म स्ट्रक्चर प्लानिंग और कॉस्ट एस्टिमेशन भी एसेंशियल है। अपने सपने को सच करने के लिए बजाज फाइनेंस से बिजनेस लोन लेकर अपनी फंडिंग की जरूरतें पूरी करें। अप्लाई नाउ।